Hello students, I hope that you are all fine and safe at your home and you have understood our poem, The Hero, and also have finished your notebook. So since it's very important for your completion and your attendance in the LMS, so be careful about it, that you go through all the videos and do all the homeworks as assigned to you in proper time. So after our The Hero poem is our second theme. The theme of our book is, second chapter is, matlab theme second is, can animals and humans being live together? Can animals and human beings live together? अब ये एक सोचने की बात है, क्या animals और human beings एक साथ रह सकते हैं कि नहीं? Go through these questions till then. We will start with our third chapter, Wildlife in a City Pond. So all of you open your page number 29, Wildlife in a City Pond. So here we see that our chapter has been written by Ashish Kothari. We'll see about him. As a schoolboy, Ashish Kothari, in 1961 he was born. He helped start the environment group Karl Pavrishk. Since then he was traveled to many wildlife areas, learning from them and helping them survive many dangers. Kothari is also a teacher and a photographer. He has worked over 30 books on conservation and development. So Ashish Kothari was born in 1961. As a schoolboy, he started the environment group that was named Karl Pavrishk. After that, he traveled many wild areas. From them, he learned to help them and survive many dangers. So Kothari was basically a teacher and a photographer. He worked on over 30 books on conservation and development. He wrote many 30 books about conservation and development of the nature. So let's start with our chapter, Wildlife in a City Pond. So here they are giving us a note that this text has many species of animals. To see what they look like, look at the illustrations. Okay, here are some illustrations given to us. So here, go through it by yourself. I will send you the PDF. Okay, so let's start our chapter together. You be in with me, then only you will be able to understand. It was dark outside and I could not see much from my window. I had just moved into a new house in Pune that evening. There was a disturbing cacophony emerging from the dark. It sounded like hundreds of badly tuned radios crackling away. So here it's saying that it was dark outside, that means it was night and he could not see anything from his window. He just moved into a new house from Pune, in Pune that evening. That evening only they were shifted to Pune and they are into a new house. There he could not see anything through the window. That means वो यहाँ पर शाम को आया था और रात का समय हो गया घर, मतलब एक नए घर में जाना, सामान थोड़ा बहुत सेटल करना. उसके बाद वो अपने घर रूम के विंडो से देख रहा था एंड इट वॉज वेरी मच डिफिकल्ट फॉर हिम बिकॉज इट वॉज डार्क आउटसाइड एंड देर वॉज अ डिस्टर्बिंग कैकोफोनी. कैकोफोनी मीन्स अ लाउड अनप्लेजेंट मिक्स ऑफ साउंड, लाइक यू आर हियरिंग लॉट्स ऑफ साउंड, लॉट्स ऑफ थिंग्स, लाइक इट्स नॉट द सेम साउंड. Something or the others, like many sounds are there. So these all sounds, like here it is been telling that it was like sound, hundreds of badly tuned radios crackling away. When you were using radios and all, the signal won't be getting. So many of the cracking sounds will be like that he was feeling like. It was only in the morning that I began to solve the mystery. Now the night fully was thinking about the mystery. Mystery means what, hidden
the unhidden thing, what was there. I could hear the sounds, but I could not understand what was it. So in the morning only he can solve that mystery. There below my balcony was a small pond. I realized it must be home to many animals that woke up only at night. Then I could see from my balcony that there was a small pond, and he was thinking, he was realizing कि उस पॉन्ड में बहुत सारे एनिमल्स होंगे जो सिर्फ रात को जागते हैं. ओके, देन ओवर द नेक्स्ट ईयर आई वॉच द पॉन्ड ट्रांसफॉर्म थ्रू द सीजन्स. इन समर द एरिया लुक ड्राई एंड लाइफलेस, बट कम मॉनसून लाइफ बर्स्ट आउट लाइक एन ऑर्केस्ट्रा. नाउ हियर द नेक्स्ट ईयर यू कुड सी That river, the pond is been transformed as the season. मतलब वो बदलती रहती थी. जैसे कि समर था पूरा ड्राइड अप हो जाता था, विंटर था तो अभी बहुत बर्फीला टाइम था. मतलब इट्स लाइक बैरन ओनली, नो लाइक दैट ऑफ लाइफ ऑफ प्लांट्स और एनिमल्स बीन सीन ओवर देयर. बट विंटर, समर, मॉनसून, इन समर द एरिया लुक ड्राई एंड लाइफलेस. व्हेन मॉनसून कम्स लाइफ बर्स्ट आउट लाइक ऑर्केस्ट्रा. जब समर रहता था तो बहुत सुनसान सी जगह, मतलब बैरन था, कुछ भी नहीं था, ना घास है, ना कोई चींटी तक वहां पर नहीं है, ड्रॉप ऑफ वाटर भी नहीं है. पर एज सून एज अ मॉनसून कम्स, ऑर्केस्ट्रा क्या होता है, जैसे कि स्टेज पे वगैरह गाने के वगैरह आप देखते हो या टीवी शोज में भी देखते हो, तो बहुत सारे लोग बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स के साथ बैकग्राउंड में वगैरह बजाते रहते हैं, वो होते हैं ऑर्केस्ट्रा. ठीक है, तो यहाँ पर जैसे ही मॉनसून होती है, लाइफ यानी कि एनिमल्स, पूरे पानी, सब कुछ क्या होता है, ऑर्केस्ट्रा के तरह एकदम से निकल के बर्स्ट आउट हो जाती है. The first raindrops on the thirsty land gave off a lovely earthy smell. They also did what no magician can do. They turned the brown earth into an oasis of green and blue. So in the monsoon, it was being said that as the monsoon started, life burst like an orchestra. As the first drop of water to the thirsty land. मीन्स वो पूरा बैरन था, पूरा सूखा जमीन था. जैसे ही फर्स्ट ड्रॉप ऑफ पानी गिरता है तो वो क्या करता है, जैसे बारिश के पहले बूंदे गिरते हैं तो मिट्टी की वो एक स्मेल होती है ना, वो और अलग से क्या है, गिव ऑफ अ लवली अर्थी, मतलब धरती भी थोड़ा सा झूम उठने लगती है बोलते हैं ना. दे ऑल्सो डेड वॉट नो मैजिशियन कैन डू. दे टर्न द ब्राउन अर्थ इन टू एन ओएसिस ऑफ ग्रीन एंड ब्लू. ओएसिस मीन्स मतलब बताते हैं कि वो मतलब मजिशियंस भी ये काम नहीं कर सकते. जैसे ही पानी गिरता है धरती झूम होती है और सारे जगह में क्या है, पानी एक जगह इकट्ठा हो जाती है और साइड में पूरे क्या है, घास फूस सब खिल के आ जाते हैं, जैसे कि इस डायग्राम में देख रहे हैं. इट इज द एग्जाम्पल ऑफ ओएसिस. सी देखो यहाँ पर पूरा ब्लू कलर है ना, इट्स ऑल ब्लू एंड द साइड इज ऑल कवर्ड विद ग्रीन कलर. दिस इज ओएसिस, मतलब तालाब के साइड के किनारे में जो प्लांट्स हैं, इस प्लेस को, इस सीन को कहते हैं ओएसिस. ठीक है, इट सीन्स लाइक ग्रीन एंड ब्लू. विद इन अ फ्यू डेज ब्लेड्स ऑफ रीड्स वर शाइनिंग सिल्वर इन द सन. प्लांट्स दैट हैड सीन डेड सडनली स्टूड प्राउड एंड टॉल. द चॉकलेट ब्राउन रोज ऑफ द टाइफा प्लांट स्वेड इन द विंड. Flowers from nearby trees drifted everywhere. अब कुछ ही दिनों में बारिश गिरने लग गई. कुछ ही दिनों में क्या हो गया, reeds means unwanted plants, यानी कि घास जो हमें कोई काम का नहीं है. घास उग जाती है ना आपके खेतों में भी, आप देख सकते हो जैसे ही पानी बरसती है एकदम से आपके खेतों में पूरे वहां यहाँ पर घास उग के खड़ी हो जाती. These are called reeds. तो reeds के मतलब पत्ते वगैरह होते हैं, ऐसे ऐसे होते हैं ना, लाइक ब्लेड्स के तरह है ना. हाँ, इसको कहते हैं रीड्स ऑफ ब्लेड्स. वहां पर शाइनिंग सिल्वर इन द सन. अब पानी गिर रहा है, पत्ते उगे हैं, उसमें ड्रेन ड्रॉप्स भी लगे हैं और दूर सूरज के किरणों से देखते हैं तो वो शाइन करती हैं. देन प्लांट्स दैट हैड नॉट सीन डेड सडनली स्टूड प्राउड एंड टॉल. जो प्लांट्स समर में सूख के मुरझा के नीचे गिर गई थी, एकदम से गर्व के तौर पे ऐसे खड़ी हो जाती है, बहुत सुंदर की तरह फैल जाती है ना. इट्स लाइक प्राउड एंड टॉल.
द चॉकलेट ब्राउन रॉड्स ऑफ द टाइफा प्लांट. टाइफा प्लांट देखी हूँ आपने. टाइफा प्लांट इज लाइक घास विल बी यहाँ पर, ग्रासेस लीव्स विल बी देयर, ऑन दैट अ सीड विल बी देयर लाइक दिस चॉकलेट फॉर्म में, ब्राउन कलर का रहता है. ठीक है, इसकी मैं एक फोटो आपको पीडीएफ में भेजती हूँ. इसके ब्राउन चॉकलेट ब्राउन रॉड्स ऑफ टाइफा प्लांट स्वेन इन द विंड. हवा चलती है, अब ये डंडे में लगी है तो हवा चलती है तो उधर इधर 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 वो हिलती रहती है. फ्लावर्स फ्रॉम नियर बाय ट्रीज ड्रिफ्टेड एवरीवेयर. अब देखो फूल वगैरह है, फूल वगैरह क्या करेंगे, पूरे जगह पे फैलते रहेगी, है ना, उसकी खुशबू रहेगी. और फूल जब मुरझा के गिरते हैं पूरे जगह में फूल भी बरसते रहते हैं. अदर क्रिएचर्स क्रिएचर्स टू जॉइन इन नेचर्स डांस. Brilliant blue kingfishers waited patiently on branches, suddenly swooping down to catch a fish with a splash. Now here other creatures also join the nature's dance. Like wind is blowing. So as the wind is blowing, the flowers and the taifa plant, chocolate brown roads are also swaying in the wind. So with all that, creatures also is joining the nature's dance. Now here it's been said the word brilliant blue kingfisher. Kingfisher, here is the picture. Kingfisher used to eat fishes. So it's also waiting on the side that to catch fish. Waiting patiently on branches, suddenly sweeping down to catch fish with a splash. डुबकी मार के एकदम से क्या करते हैं, जैसे मछली दिखी एकदम से नदी में डुबकी मार के निकाल देते हैं, है ना. देन बाबा वीवर बर्ड्स, इट्स अ वीवर बर्ड. देयर स्कैली ब्रिस्टेड मुनियास पिक डाउन द रीड्स ऑफ देयर नेस्ट. ये है वो बर्ड्स, देखो ये है बाबा मुनिया बीज. ये क्या करती है, वो रीड्स जो है, जो अनवॉन्टेड घास है उसको क्या करती हैं, उसको चुन चुन के निकालती हैं. काय के लिए, उसको उनका नेस्ट बनाने के लिए. इनका नेस्ट ऐसा रहता है, ठीक है, ऐसा नेस्ट बनाते हैं. वो किससे बनाते हैं, उस रीड से, वो घास जो अनवांटेड है फॉर देयर नेस्ट. इन द वॉटर आई नोटिस सम रॉक्स शाइनिंग इन द सन, बट एज माई बाइनोकुलर्स फोकस्ड ऑन देम आई वॉज एस्टॉनिश्ड, दे वर टर्टल्स. And when I saw movement under the water, moose, flap-shell turtles, just a week back, the ground was barren. Where did the turtles come from? So here he is telling, in the water, when he was looking over here and there, he could see some rocks shining in the sun. But as he used the binoculars, binoculars kya hoti hai? जो हमें दूर की चीजें पास नजर आती हैं, बहुत देर अच्छे से देख सकते हैं, वो इक्विपमेंट को बाइनोकुलर कहते हैं, जो अपने आंखों में सामने लगा के हम देखते हैं. व्हेन ही फोकस थ्रू द बाइनोकुलर ही वाज एस्टॉनिश्ड, वो आश्चर्यचकित हो गया था, क्या ये टर्टल्स हैं, दे आर टर्टल्स. एंड देन आई सॉ मूवमेंट अराउंड द वॉटर, फिर मैंने क्या देखा, थोड़ा बहुत हिलना दुलना पानी के अंदर, चहचलना देखा मैंने. मोर फ्लैप शेल टर्टल्स, व्हाट इज फ्लैप शेल, मीन्स उनके ऊपर जो शेल रहता है ना, फ्लैप शेल टर्टल्स देखे. जस्ट अ वीक बैक द ग्राउंड वॉज बैरन, एक हफ्ते पहले क्या था, ये जमीन पूरा बैरन था, सूखा था, निर्जीव था, है ना. अब ये टर्टल्स कहां से आए. आई लर्न फ्रॉम द बुक that they slept under the ground during the dry summer, waited for the pond to fill up again. In their honor, I started calling it the flapshell pond. अब मेरे को turtles कहाँ से आए, तभी मुझे याद आया, मैंने सीखा था कि एक book में से कि ये लोग क्या करते हैं, जमीन के अंदर summer time में ये लोग वहीं पे सोते रहते हैं और wait करते हैं कि कब ये पॉन्ड में पूरा पानी भर जाए और ये लोग उठ के आ जाए. अब मैंने इनके हॉनर में, उनको आदर करते हुए मैंने क्या किया, उस पॉन्ड का नाम रखा फ्लैपशेल पॉन्ड. आई स्टार्टेड कॉलिंग इट द फ्लैपशेल पॉन्ड.
pond. Then several birds walked around the turtles which peacefully ignored them. The white breasted weather walked like a dancer looking for food. A couple of pond herons moved secretly through the reeds, afraid of danger from birds of prey. As the monsoon progressed, a pair of spot-billed ducks landed on Flapshaw Pond. They hunted for snails and water plants and then took off to the natural restaurants. अब यहाँ पर several birds भी क्या कर रही थी, वो देखो यहाँ पर turtles के आगे पीछे यूं घूम रही थी, लेकिन ये लोग peacefully ignore करके वो लोग चलते जा रहे थे. फिर वहां क्या कहा जा रहा है, वाइट ब्रेस्टेड वेदरन, ये है वो चीज. ये क्या कर रही थी, डांस करते हुए अपने खाना ढूंढते हुए चल रहे थे. कुपल ऑफ फॉन हीरोन्स मूव सीक्रेटली टू द रीड्स. अब बहुत से हीरोइंस वगैरह यहाँ पर हैं, ये रीड्स के अंदर से वगैरह छुपते छुपते जा रहे थे अपने फूड के लिए, और डरते हुए कि बर्ड्स के हम लोग खाना ना बन जाए. And as the monsoon progressed, a pair of spot-billed ducks, ये देखो जैसे ही मॉनसून एकदम से प्रोग्रेस किया, एकदम से प्रोग्रेस हुआ, तब हम देख सकते हैं पेयर ऑफ डक्स, spot-billed ducks भी वहां पर लैंड किया गया है, मतलब आ चुका है. दे hunted for snails. Snails क्या होती है, स्नेल्स रहता है ना ऐसा, मतलब उसका ये रहता है चिपका चिपका सा रहता है, वो ऐसे एक उसका वो रहता है पीछे में से ऐसा निकलता है. दिस इज वॉट इज स्नेल, है ना, उसका ये राउंड राउंड सा कुछ उनका कवर रहता है, शेल रहता है उसका, शव ऐसे निकलता है, उसमें दो ऐसे एंटीने लगे हैं और छोटा सा पीछे है, जैसे उसको छूओ तो ये अंदर घुस जाता है और पूरा छिप छिप के जहां से भी वो रेंगता है पूरा उसकी पेस्ट जो भी है, पेस्ट लाइक थिंग जो चिपकता रहता है वो निकल के जाता है. ठीक है, सो दे वर हंटिंग फॉर स्नेल्स एंड वाटर प्लांट्स, पानी में होने वाला प्लांट्स को हंट करते थे, और ये सब लेके वो नेचुरल रेस्टोरेंट्स में जाते थे. रेस्टोरेंट्स क्या होती है, जहां पर हम लोग टाइम पे जाएंगे, मतलब हर टाइम में जाए, रेस्टोरेंट जब भी खुला रहता है उस टाइम में कभी भी घुस जाए हम, तो हमें पका पकाया खाना अपने ऑर्डर पे पेशाया जाता है. वैसे ही यहाँ पर ये क्या है, नेचुरल रेस्टोरेंट्स, मतलब पॉन्ड में जाओ, वहां पर रीव्स के बीच में से या प्लांट्स में से जो भी बर्ड्स को कुछ भी जा भी खाना है, सब वहां खाना पका पकाया मिल जाएगा. आई थॉट दैट सच अ स्मॉल पॉन्ड कुड नॉट हैव एनी मैमल्स, बट आई वॉज रॉन्ग. मैं सोचा था कि मतलब ये छोटे से पॉन्ड में मैमल्स नहीं होंगे, लेकिन मैं गलत था. आई वुड ऑफन सी शाई मंगूस कम टू द एज ऑफ द वॉटर. मैं मोस्टली क्या देखता था, ये देखो शाई मंगूस पानी के तर तक, मतलब वो बैंक में तक, यहाँ पर यूजुअली एज ऑफ द वॉटर मतलब किनारे में आके झांकते हुए देखता था. वंस आई इवन सॉ एन एंटायर फैमिली विद थ्री बेबीज. एक बार क्या हुआ, मैंने उनकी पूरी फैमिली को देख लिया था, मंगूस की फैमिली with three babies. Could snakes be far behind? अगर मंगूस है तो snakes तो जरूर ही होगा, है ना, मंगूस नेवले जहां होंगे वहां सांप जरूर होगा. And I was lucky enough to see checkered keel backs, pretty water snake. मैं इतना लकी था कि मैंने पानी का एक स्नेक, बड़ा सा जो होता है, उसको मैंने स्विम करते हुए देखा रीड्स के बीच में से. रीड्स क्या है, पानी के बीच में वो जो पानी पूरा भरा रहता है और घास है, तो वहां पूरा वो चल सकते हैं, वाटर स्नेक था वो, और मैंने लकली उसको भी देख लिया. बट वॉट कॉज द लाउड नॉइज इन द नाइट, फ्रॉग्स एंड टॉड्स बाय द हंड्रेड्स क्रोकिंग एंड सिंगिंग अवे टू अट्रैक्ट देयर मेट्स, दे वर जॉइंड बाय क्रिकेट्स विच सीम टू हैव लाउड स्पीकर्स ऑफ देयर ओन. Listening carefully, I soon learned to appreciate this natural symphony. पर मेरे को एक ही बात खाई जा रही थी कि रात को ये कहां से इतने तेज तेज आवाज आती है. हाँ, frogs और trots by hundreds, सौ से भी ज्यादा ये क्या करते थे,
करके आवाज करती थी गाय के लिए अपने मेट्स को अटैक करने के लिए, अट्रैक्ट करने के लिए। साथ में उनके साथ क्या ज्वाइन किया था, क्रिकेट। क्रिकेट क्या होती है, छोटी सी कीड़े जैसे होते हैं ना जो उड़ती रहती है, मतलब थोड़ी सी उछल उछल के जो चलती है, करके हमेशा आवाज करती है, बहुत अजीब सी आवाज करती है जो कानों के पर्दे तक फाड़ दे, दिखता भी नहीं होती जल्दी। ये सारे चीजें मिलके ये पूरा लाउड स्पीकर ऑन हो जाता था। और जब मैंने केयरफुली उसको सुना तो मैं सही में उनके वो नेचुरल सिंपनी, वो जो स्टाइल था गाने का, उनका वो रिदम, ये सिंपनी को मैं अप्रिशिएट कर रहा था। वन डे आई गॉट द स्केयर ऑफ माय लाइफ, नो नॉट फ्रॉम स्नेक्स और हीरोन्स विथ मीन लुकिंग बीक्स, बट फ्रॉम सम पीपल वॉकिंग अराउंड फ्लैपशेल पॉन्ड। आई फाउंड आउट फ्रॉम माय neighbors that they were planning to drain the wet land and make buildings on it. My heart sank. I could not let this happen. A friend and I mobilized the neighborhood kids. We invited a few journalists. अब यहाँ पर एक दिन क्या हो गया, मेरी जिंदगी में एक बहुत स्केरी थिंग हुआ, बहुत डरावनी चीज हुआ, मेरे लाइफ का बहुत डरावना था। कोई स्नेक स्नेल या कोई हीरोइंस या कोई बर्ड्स किसी से नहीं है, पर सब कुछ किससे हुआ था, कुछ लोगों से। दे वर वॉकिंग अराउंड फ्लैपशेल पॉन्ड, वो कुछ लोग क्या कर रहे थे, फ्लैपशेल पॉन्ड के साइड से ऐसे घूम रहे थे। और मैंने अपने नेबरिंग से, पड़ोसी से पता चला कि वो लोग क्या कर रहे हैं, क्या प्लान कर रहे हैं। दे वर प्लानिंग टू ड्रेन द वेटलैंड एंड मेक बिल्डिंग्स ऑन इट, वो वहां उस पॉन्ड को खाली करके मिट्टी डाल के उसको दफना के क्या करना चाहते हैं, वहां पर बिल्डिंग्स बनाना चाहते हैं। ये सुन के मेरा हार्ट एकदम से सैंक हुआ, मतलब जो मेरी आशाएं थी, मेरे दिल में जो भी बातें थी, वो सारा कुछ ड्रेन हो गया, है ना। कहते हैं ना, आई फेल डिसअपॉइंटेड एंड वरीड, देन आई कुड नॉट लेट इस हैपन, मैं कभी भी होने नहीं दे सकता था। फिर मैंने अपने फ्रेंड के साथ, हमने क्या किया, एक अपने फ्रेंड्स को थोड़ा सा और नेबरिंग किड्स के साथ मिलके उनको थोड़ा एंकरेज किया कि इसके विरुद्ध हम कुछ एक्शन लें। वी इनवाइटेड फ्यू जर्नलिस्ट, हमने कुछ जर्नलिस्ट को भी इनवाइट किया और हम थोड़े बच्चे मिलके इसको रोकने के लिए ट्राई करने लग गए, प्रयत्न करने लग गए। द नेक्स्ट डे द न्यूज़पेपर कैरीड न्यूज ऑफ द चिल्ड्रंस अपीयर, अदर रेसिडेंट्स ऑफ द एरिया स्टार्टेड कॉलिंग अब वेरियस ऑफिशियल्स टू टेल देम टू सेव द पॉन्ड। अब अगले दिन क्या हो गया, न्यूज़पेपर में ये न्यूज आई कि बच्चों की करतुद एन अर्जेंट रिक्वेस्ट फॉर समथिंग इम्पॉर्टेंट, बच्चों ने अपील किया है कुछ बात के लिए, अर्जेंट है वो। वो देख के क्या है, अदर रेसिडेंट्स, बाकी जो रहने वाले थे उस एरिया के, वो लोग भी वेरियस ऑफिशियल्स को बुलाने लग गए कि ये पॉन्ड्स को कैसे भी सेव करना है जो हमारे घर के पास है। Then a couple of environment organizations joined in. We invited the city commissioner too. At first, he did not agree. But when he experienced the monsoon magic, he realized it would be a shame to destroy the pond. अब ये लोग सब क्या किए, बड़े-बड़े officials से बात करने लगे, और हमने क्या किया, couple of, और साथ में ये सब देख के कुछ environment organizations ने भी हमारे से join किया, हमारे से हाथ मिलाया। और उसके बाद क्या है, हमने कमिश्नर को भी इनवाइट किया, पर स्टार्टिंग में क्या है, वो तो मान ही नहीं रहे थे, ही वाज नॉट एग्री फॉर इट। पर जब उन्होंने एक्सपीरियंस किया वो मॉनसून की वो मैजिक, जो मजिशियंस भी नहीं कर सकते, क्या था, जैसे ही पानी गिरने लगती है तो रीड्स बढ़ती हैं, ओएसिस होती हैं, और ये सब जीव जंतु का वो खेलना वेलना सब कुछ देख के उनको भी थोड़ा सा अच्छा लगा। फिर वो भी रियलाइज किए कि ये बहुत शेम की बात है, बुरी नहीं है, शर्मनाक बात है कि अगर हम ये पॉन्ड को डिस्ट्रॉय करें। ऑल दिस फाइनली डिड द ट्रिक, फ्लैप शेल पॉन्ड वॉज डिक्लेयर्ड ऑफ लिमिट्स टू एनी कंस्ट्रक्शन। लास्ट में इतना सब करने हमने बहुत प्रयत्न किया, उसका अंत में क्या हुआ, वो फ्लैप शेल पॉन्ड को डिक्लेयर किया गया ऑफ लिमिट्स में, मतलब इफ अ प्लेस ऑफ लिमिट्स यू आर नॉट अलाउड टू गो देयर। अगर कोई जैसे कि कुछ काम कर रहे हैं तो एकदम से कोर्ट ऑर्डर हो जाता है ना, तो एकदम से बंद करना पड़ता है,
वैसे ही यहाँ पर डिक्लेयर किया गया ऑफ लिमिट्स में, मतलब कोई भी कंस्ट्रक्शन के लिए किसी चीज के लिए वहां पर जाना और कुछ गैर गलत काम करना सब गैर कानूनी वगैरह जो भी है, इट्स ऑल रॉन्ग. ठीक है. देन हाउ लकी आई एम टू हैव एक्सपीरियंस मॉनसून्स मैजिक. हियर वॉज मिनी सैंक्चुरी इन द मिडल ऑफ अ बसलिंग सिटी. Here's nature's dance could continue, providing life to thousands of creatures, big and small. Sometimes magic is found in one's own backyard. यहाँ पर बोला है मैं कितना लकी था कि मैंने वो मानसून मैजिक को एक्सपीरियंस किया. वो भी हियर वॉज अ मिनी सैंक्चुरी. सैंक्चुरी इज अ प्लेस एन एरिया ऑफ बर्ड्स और एनिमल्स वेयर दे आर प्रोटेक्टेड एंड कैन नॉट बी हंटेड. एक मिनी सैंक्चुरी बना दिया था इन द मिडल ऑफ बसलिंग सिटी. बहुत बिजी वाला सिटी है पुणे, तो बिजी सिटी है ना, उसके बीच में एक मिनी सैंक्चुरी, छोटा सा सैंक्चुरी जहां पर बर्ड्स एनिमल्स वगैरह कोई डर के बगैर, यानी कि दे आर हंटेड फॉर फूड फ्रॉम बर्ड्स इवन टू स्नेल्स एंड ऑल दे आर बी हंटिंग, बट दे आर दे नेचर्स थिंग ओनली. कोई ह्यूमन जाके उसको हंट करने को नहीं हो सकता. दे कैन नॉट हंट, ह्यूमन कैन नॉट गो एंड हंट दैट बर्ड्स और एनी एनिमल्स, सो दे कैन लिव फ्रीली फ्रॉम ऑल द फियर्स फ्रॉम द ह्यूमन्स. है ना, एक छोटा सा मिनी सेंचुरी बनाया, वो भी कहाँ पर, एक पुणे जैसे एक बिजी सिटी के बीच में. Here's nature's dance could continue providing life to thousands of creatures big and small. ये nature dance चलता रहे, thousands of creatures big चाहे वो बड़े हो छोटे हो, सबको dance करवाते उनको life देते हुए ये अनंत काल के लिए चलता रहा. Sometimes magic is found in one's own backyard. कभी कभी क्या होता है, ये magic हम अपने बगीचे में, अपने घर के पीछे या आंगन, यहाँ पर भी हम देख सकते हैं, लेकिन हमारे पास टाइम ही नहीं है देखने के लिए. वी नेवर यूज टू सी ऑल दोस थिंग, वी आर बिजी इन अवर लाइफ. नाउडेज एवरीबडी इज बिजी इन देयर वर्क शेड्यूल, और इफ दे आर गेटिंग सम टाइम दे विल बिजी इन देयर मोबाइल्स, लैपटॉप्स एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा. चिल्ड्रन मे बी प्लेइंग गेम्स, दैट्स इज अ लॉट. दे आर लीस्ट वर्ड अबाउट द नेचर, बट देयर वर पीपल हु वर लुकिंग एट द नेचर, हु वर लविंग नेचर, एंड बिकॉज ऑफ देम we are able to understand these all things also happen in the nature. So from here onwards we should find some time to see what is going around us, how nature is, what all things we can imagine and realize from the nature, etc. So it will be very happy and peaceful for your life. So do accordingly whenever you are getting time. So this was our chapter, Wildlife in a City Pond. So, I request you to listen this once more and read the chapter if you are having the book. Otherwise, I will send you, anyways, I am sending you the PDF of the chapter. So, go through it once, twice, thrice, as much time you can read and listen, do it so that you can understand it very well. Okay, then I will give you the question answers. So PDF I will send to you. Till then you read it once, twice, thrice, as much as possible you can do, and hear and understand the chapter. Okay, we will meet you. I will give you the video of your chapter playing with gorillas also after finishing our exercises comprehension part. Okay then students, till then take care and bye.